Good morning, students. Student, look here. Open your English notebook. Okay, and look here. First, which day is today? Yes, Arav. Which day is today? Okay. First, how many days of the week? Yes, Navya. How many days of the week? मैम ने आपको आपकी मॉर्निंग में जब भी क्लास होती है तो मैम आपको बताती है ना कि हाउ मेनी डेज ऑफ द वीक. ओके ओके 7. यस 7 डे ऑफ द वीक. यस 7 days of the week. There are 7 days of the week. Monday. So which day is today? Monday. Okay. And how many days of the week? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. And Saturday, Sunday will be holiday. Your holiday ना Saturday और Sunday को आपका ऑफ रहता है. तो so which day is today? Monday. Okay. Class work. Date 16/8/2021. Now look here. Write the 5 words sound of at. In previous work I have already told you at sound, act sound, at sound, okay, and sound, sound, art sound. एंड आप अपनी बुक्स में भी बेटा इस तरह से रीड कर सकते हो. क एट साउंड में क एट, ब एट, फ एट, स एट. मैम ने आप सबको ये पढ़ा रखा है ना. यस. नाउ लुक हियर. राइट द 5 वर्ड साउंड ऑफ एट. आपको 5 वर्ड्स लिखने हैं एट साउंड के. ओके. यस. आपके जब आपका पेपर स्टार्ट होगा तब मैम आपको इस टाइप के क्वेश्चंस देगी और आपको उनको लिखना है. मैम कुछ भी दे सकती है. एट साउंड दे सकती है, आर साउंड, ओके, ए साउंड, एक्स साउंड, एट साउंड. ओके. नाउ लुक हियर. मैम ने दिया है राइट द 5 वर्ड साउंड ऑफ एट. तो कौन कौन से साउंड होते हैं आपको आपको 5 वर्ड्स लिखने हैं एट साउंड का. ओके. द क एट, कैट, क एट, कैट. ओके. नेक्स्ट. यस माई किरसाली, आप बताइए बेटा नेक्स्ट कौन सा वर्ड लिखेंगे एट साउंड का. आप कुछ भी बता सकते हो जो आपको आता है. यस बैट. ओके. ब एट, बैट. यस गुड. नेक्स्ट. यस नव्या नैनवाल, सॉरी नव्या किरसाली, नव्या चौहान. यस रैट. ओके. र एट. ओके. मैम ने कहा है ना एट साउंड लिखा है ना, आपको 5 लिखने हैं एट साउंड के. 1 2 3 मैम ने यहाँ पे नंबर्स लिखे हैं तो आप भी 1 2 3 4 5 करके आपको 5 साउंड लिखने हैं. 5 वर्ड लिखने हैं एट साउंड के. ओके. रैट. फ एट, फैट. ह एट, हैट. ओके. एंड अदर साउंड भी होते हैं जो आपको लर्न होता है बेटा. आप बुक पढ़िए, बुक में आपके एट साउंड है. इधर देखिए आपके एट साउंड है ना. एट साउंड के वर्ड लिखे हैं कैट, बैट, फैट, सैट, मैट, रैट. ओके. आपको जो लर्न होता है आप लिख सकते हो. ओके. 5. नाउ नेक्स्ट. राइट द 5 वर्ड साउंड ऑफ आर. अब आपको 5 वर्ड लिखने हैं आर साउंड के. ओके. नाउ लुक. फर्स्ट वर्ड car, car. Okay. Yes. Next. Jar, jar.
Okay, next. Yes, yes. Yes, far, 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 far. Yes. परिधि चौहान, आप बताइए बेटा. ब. Yes, bar, bar. And next. Car, jar, far, bar. Yes. Next, Arav. War. Yes, yes, yes. War. War. Okay. Okay, now look here. R sound के words. Car, jar, far, bar, war. आपकी बुक में भी हैं R sound के. Now look here. Open your book. Yes. R sound के. Yes. आप इनको भी लर्न कर सकते हैं. ओके, आप R साउंड के बुक से लर्न कीजिए. एप साउंड, एम साउंड, सारे साउंड्स लिखे हुए हैं. ओके, यस. नेक्स्ट, लुक एट द पिक्चर एंड राइट द नेम. आपको पिक्चर, यहाँ पे मैम ने पिक्चर शो की है और आपको उनके नेम लिखने हैं. ओके, नाउ लुक एट द पिक्चर. यस, परिधि शर्मा, can you tell me which picture is this? Yes, fan. Okay, okay, okay. Fan. तो yes, fan. For an fan. Next. Yes. आप बताइए बेटा. आरव विष्ट, आप बताओ. विच पिक्चर इज दिस? यस, कैप. ओके, का ऐप. तो इसमें कौन सा साउंड है? ऐप साउंड. ओके, ऐप साउंड. तो का ऐप, कैप. ओके, नाउ नेक्स्ट साउंड इज एप्पल बना रखा है ना, एप्पल. तो एप्पल एंड एक जैम. इसको एप्पल बना रखा है तो एप्पल जैम होता है ना, एप्पल में जो बना होता है. ओके, तो ये मैम ने एक यहाँ पे बोतल वो बना रखी है. यस, यस. नो, मैम ने यहाँ पे जार बना रखा है. ओके, और जार में मैम ने कौन सी पिक्चर बना रखी है? एप्पल. यस, तो इट्स मीन ये जैम है. इसमें एप्पल है ना, तो एप्पल का जैम. ओके, तो हम लिखेंगे जैम. ज एम, जैम. एम साउंड. तो ये कौन सा साउंड हो गया? एम साउंड. ओके, ज एम. मैम ने लिखा है पिक्चर. लुक एट द पिक्चर एंड राइट द नेम. तो आपको पिक्चर्स देखनी है और उनका नेम लिखना है. ओके, एंड विच पिक्चर इज दिस? ये तो सबको पता है. क्या विच पिक्चर? यस, कार. का आर. यस. नाउ लुक एट द पिक्चर. आपने बुक पढ़ी है ना? नो, लुक हियर. यस, लुक हियर. मैम ने यहाँ पे किसकी पिक्चर बना रखी है? लुक एट योर बुक. है. ओके, ह ए है. तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे? ह ए. ह ए है. ह ए है. एंड लुक हियर. विच पिक्चर? यस, टैब. ट ट टैब. टैब, टैब. ओके, इस तरह से बेटा आप लर्न भी करेंगे. सब साउंड के पिक्चर्स भी आपकी बुक में बनी हुई है ना, तो आप
पिक्चर्स देखोगे और साउंड लर्न करोगे. ओके, थैंक यू.